आजकल के बदलते मौसम के चलते हम लोग अक्सर छोटी छोटी बीमारी का शिकार हो जाते हैं, जिसमें हमें कहीं ना कहीं परेशानी का सामना करना पड़ता है। वहीं मौसम में जब जब हल्का सा बदलाव होता है तो ये कहीं ना कहीं हमारी सेहत को हिलाकर रख देता है, या फिर यूं कहें कि इससे हमारी सेहत काफी ज्यादा बिगड़ने लगती है। साथ ही हर इंसान को खांसी जुकाम तो अक्सर लगे ही रहते हैं। बताते चले, इसी के चलते हर इंसान गले की परेशानी से ग्रसित आपको नजर आ जाएगा, क्योंकि जब जब खांसी और जुकाम होते हैं तो इससे हमारा गला भी कहीं ना कहीं हमारा साथ छोड़ देता है, जिससे निजात पाने के लिए हम कई तरह के बाजार से केमिकल युक्त दवाओं का सेवन करना शुरू कर देते हैं, या फिर अंग्रेजी दवाइयों को खाना शुरू कर देते हैं। वहीं आपको बता दें कि कहीं ना कहीं इससे हमारे लिए नुकसानदायक साबित हो सकती हैं। ये दवाइयाँ हमारे शरीर के लिए घातक साबित हो सकती हैं, लेकिन अब आपको बिल्कुल भी घबराने की या परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज हम आपको अपनी इस वीडियो के जरिए बताएंगे कि आप घर बैठे कैसे अपने सर्दी जुकाम की समस्या को पल भर में दूर कर सकते हैं। जी हाँ, इस उपाय को करने मात्र से आपकी खांसी पल भर में हमेशा हमेशा के लिए छूमंतर हो सकती है। इसके लिए आपको जो काढ़ा बनाना है वह चीजें आपको अपने घर की रसोई में आसानी के साथ उपलब्ध भी हो जाएंगी। तो चलिए आपको बताते हैं आखिर उस काढ़े को कैसे बनाएं और किस तरीके से उसका इस्तेमाल भी करें। इसके लिए आप एक चुटकी हल्दी ले लें, अदरक का छोटा सा एक टुकड़ा लें, 1 कप के बराबर पानी ले लें, तकरीबन 1 चम्मच के बराबर शहद और मुलैठी को लेना बिल्कुल भी ना भूलें। इसके लिए आप सबसे पहले एक बर्तन में पानी को लेकर गर्म कर लें। अब आप उसमें हल्दी, तुलसी के कुछ पत्तों को डालकर अच्छे से इसको उबाल लें, यानी कि काफी देर तक गैस पर उसको उबालने दें। और उसके बाद जब वो पानी को गैस से उतारने के बाद उसमें शहद को डाल दें। जी हाँ, अगर आप ऐसा करेंगे उसके बाद आपके गले में खराश हो रही है तो इसके लिए आप मुलैठी को मिलाकर इसका सेवन जरूर करें। ऐसा करने से आपकी खांसी जुकाम और गले की खराश मिनटों में दूर हो जाएगी और आपको इससे काफी ज्यादा राहत भी मिलेगी, और ये कहीं ना कहीं आपकी शरीर के लिए कोई ना कोई फायदा जरूर पहुंचाएगा। इससे कोई भी ऐसा असर आपको, जो नकारात्मक असर आपके शरीर पर डालेगा, देखने के लिए नहीं मिलेगा, बल्कि इससे लाभ बहुत ज्यादा होंगे। क्यूरियन हेल्थ डेस्क से आकाश की रिपोर्ट।